ये 5 तरीके जो आपके सेल्फ रिस्पेक्ट और इज्जत को 2 गुना बढ़ा देंगे। पहला, बहस मत करो बल्कि एक्शन लो। दूसरा, किसी के सामने कभी स्मार्ट बनने की कोशिश मत करो, क्योंकि जो स्मार्ट होते हैं उनको दिखाने की जरूरत नहीं होती, बल्कि लोगों को खुद ही उनका स्मार्टनेस दिख जाता है। तीसरा, कभी भी किसी पर डिपेंड मत रहो, क्योंकि अपने से अपने लोग भी भरोसा खो देते हैं। चौथा, लोगों से अपने सीक्रेट हमेशा छुपा के रखो। अपने खास दोस्त को भी मत बताओ, क्योंकि तुम्हारे उस खास दोस्त का भी कोई खास दोस्त होगा। 5, समय की कदर करो, क्योंकि ये समय ही तुम्हारे हालत को बदलेगा। 6, खुद को बदलना चाहते हो तो मुझे सब्सक्राइब कर लो। यकीन मानो 30 दिनों में आपको